दोस्तों आपका फ़ोन जो है हेडफोन लगाने के बाद जो बढ़िया साउंड देता है, लेकिन वही स्पीकर में जब साउंड आप निकालते हैं तो काफ़ी घटिया लो क्वालिटी का साउंड निकलता है, काफ़ी जो है कम निकलता है। तो ये वीडियो देखना चाहिए क्योंकि इस वीडियो में फ़ोन के साउंड को आप 2 गुना करना जो है सीख जाओगे। 500 गुना कर सकते हैं, 1000 गुना कर सकते हैं, इतना ज़्यादा साउंड निकलेगा ना कि आप खुद दंग हो जाओगे सुन के। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। क्या करना है आपको, सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाके ये ऐप आपको फ़ोन में डालना है। सर्च बॉक्स में सर्च करना है आपको जो है साउंड बूस्टर लिखे। साउंड बूस्टर का एप्लीकेशन जो है बहुत सारा यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो एप्लीकेशन यहाँ पे वॉल्यूम बूस्टर के नाम से है, इसको आपको फ़ोन में इंस्टॉल जो है कर लेना है। ये गौदेव के नाम से ही मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे नीचे गौदेव लिखा हुआ है बगल में, तो ये ध्यान रखिएगा। रेटिंग देखिए 4.2 है, डाउनलोड 5 करोड़ है। 1 करोड़ 2 करोड़ नहीं, 5 करोड़ डाउनलोड है। तो समझ सकते हैं कितना ज़्यादा इसका जो है डाउनलोड है। इस ऐप पे जो है काफ़ी सारे लोगों ने विश्वास किया है क्योंकि ये ऐप जो है अपने वर्क पे खरा उतरता है, काफ़ी बढ़िया काम करके देता है। फ़ोन का साउंड बहुत सारे लोगों का जो कम निकलता था ना, वो इस ऐप से बढ़ा चुका है। ओपन करोगे तो ये इस तरह से डिस्प्ले पे ही जो है ओपन हो जाएगा यहीं पे। तो आपको क्या करना है, सेटिंग वाला आइकन पे टच करना है, सेटिंग में जाना है और यहाँ पे वॉल्यूम बूस्ट है ना, तो इसको आपको 80 करना है यहाँ से, ठीक है। यहाँ से आप 80 कर लेते हैं तो आपका साउंड जो है यहाँ पे मीडियम रेंज में निकलेगा, फटेगा नहीं, ठीक है। 100 करेगा तो फट जाएगा। तो यहाँ पे 80 करना है। उसके बाद यहाँ पे बूस्ट जो ऑप्शन दिख रहा है, इसको बाद में हम करेंगे। पहले हम आपको यूट्यूब से कोई ऑडियो जो है आपको सुना के दिखाते हैं वीडियो, तब जो है आपको विश्वास होगा कि हाँ यार फ़ोन का साउंड जो है काफ़ी ज़्यादा निकल रहा है। म्यूजिक वाला मोड में जाते हैं, यूट्यूब के म्यूजिक मोड में, और ये गाना सुनते हैं, ठीक है, कोई भी एक गाना सुनते हैं। अब फुल साउंड इसका जो है इतना है, सुन सकते हैं। अब फुल साउंड इतना है और बूस्ट करके सुनाते हैं। देखिए बूस्ट कर दिए, 80% बूस्ट हो गया। अब सुनिए साउंड। तो देख सकते हैं तेरे नाम फिल्म का ये गाना है जो कि यहाँ पे है, हम बॉलीवुड HD 1080p चैनल से बजाए है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे साउंड निकाल रहा है। नॉर्मल साउंड तो आपको सुनने में मज़ा भी नहीं आएगा, वही बूस्ट करने के बाद जो साउंड निकलता है वो सुनिए। तो डीजे ब्लास्ट की तरह जो है साउंड निकलता है, काफ़ी मज़ा आएगा अगर इस तरह से आपके फ़ोन का साउंड जब निकलेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।